हे वेलकम टू द चैनल गाइस। और आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Panasonic SCHT40GWK, जो कि एक होम थिएटर है। 80 वाट का होम थिएटर आता है दोस्तों ये, एंड ये एक 4.1 चैनल का होम थिएटर है। जो कि सबसे पहले में आपको इसमें मिलेगा यूज़र मैनुअल और एक वारंटी कार्ड। एंड नेक्स्ट हम आपको इसमें जैसे कि आपको मिलने वाला है 4 स्पीकर, जो कि एक बहुत अच्छी पैकेजिंग में आते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें मिलेगा इसका मेन सबवूफर स्पीकर, जो कि इस पूरे स्पीकर का मेन पार्ट है। सेकेंडली आपको इसको ओपन करके दिखा देते हैं। एंड फर्स्ट थिंग आपको जो देखने को मिलेगी वो है कि यूज़र मैनुअल, जिसके थ्रू आप इसमें कैसे इसको कनेक्ट करते हैं और उसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। दूसरा है इसका जो वारंटी कार्ड है, जिसके थ्रू आप इसकी वारंटी क्लेम कर सकते हैं जब भी आपको चाहिए। उसके बाद आपको इसमें मिलेगा इसका रिमोट। सेकेंड आपको कुछ केबल्स मिलेगी। अब इसके स्पीकर्स को खोल लेते हैं वन बाय वन। और काफ़ी अच्छी पैकेजिंग की है पैनासोनिक के द्वारा, काफ़ी हार्ड पैकेजिंग है, जैसे कि बिल्कुल भी ये डैमेज नहीं हो सकते। एंड लास्ट में आपको कुछ मिलते हैं स्क्रूज, जिनको आप वॉल में माउंट कर सकते हैं इन स्पीकर्स को। और अब इन स्पीकर्स को वन बाय वन ओपन वापस कर लेते हैं। तो काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है, बिल्कुल पूरे मेटल के स्पीकर्स है सारे के सारे। इनको वन बाय वन अपन ओपन कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे दोस्तों, चारों स्पीकर मैंने ओपन कर लिए हैं और कुछ इस तरह से आपको दिखता है जब ये पूरा ओपन हो जाता है पूरा सेटअप। 4.1 चैनल के स्पीकर आते हैं ये। तो आप इनकी क्वालिटी को आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे हैं, लाइक मेटल के हैं पूरे, और अच्छे से बैजिंग हुई हुई है पैनासोनिक की। तो नेक्स्ट आते हैं, इसमें जो केबल्स आपको मिलती है उनको देख लेते हैं। सबसे पहले आपको मिलता है RC2 3.5 mm केबल, जो कि आप टीवी में कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपको मिलेगी 3.5 mm to 3.5 mm जैक केबल, एंड कुछ बैटरीज जो कि आप रिमोट में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें आपको मिलता है इसका रिमोट। और इसके आप मेन स्पीकर की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको जो ये स्पीकर आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर मिलता है 6.5 इंच का सब वूफर। ऊपर मिलता है आपको एक इन्फिनिटी डायल, जिसके जो आप सारे कंट्रोल्स को कंट्रोल कर सकते हैं। और ये जो बटन्स आप देख पा रहे हैं, ये एक्चुअली टच पैनल है, ये बटन नहीं है, टच पैनल के थ्रू में काम करते हैं। और इस लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे मिलता है USB जैक, जिसके थ्रू आप इसमें पेन ड्राइव को आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं, और जो भी आप डेटा प्ले करना चाहें वो हो सकता है आसानी से। पीछे की तरफ आए तो आपको इसमें मिलेगा स्पीकर कनेक्ट करने के लिए जैक, एक मिलेगा ऑन ऑफ स्विच, और इस तरफ आपको मिलेगा 3.5 mm का जैक, जिसके थ्रू आप ऑक्स केबल को आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ ये था स्पीकर के बारे में। अब आपको इसके सैंपल की टेस्टिंग करवा देता हूँ, आप हेडफोन ज़रूर लगाइएगा।